बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाहौर रियल एस्टेट के यूट्यूब चैनल से मोहम्मद अफजल एंड माय कॉन्टैक्ट नंबर इज 0322422063। व्यूअर्स, इस वक्त मैं मौजूद हूँ एलडीए सिटी के ब्लॉक सी में और यहाँ पे हमारे पास एक कॉर्नर का प्लॉट मौजूद है जिसकी डिमांड हम कर रहे हैं 76 लाख। कॉर्नर का प्लॉट है, डीपी पोल जो है उसका बिल्कुल क्लियर है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं कि कारपेटेड रोड है, जो है प्लॉट जो है वो इतना गहरा नहीं है। और सी ब्लॉक वो वहां से एलडीए सिटी का ब्लॉक है जो सबसे ज्यादा डेवलप है, सबसे ज्यादा यहाँ पे घर बने हुए हैं और बड़ी तेजी के साथ नए घरों की जो कंस्ट्रक्शन है वो हो रही है। और कुछ ऐसे घर भी मौजूद है जहाँ पे फैमिली वगैरह रह रही हैं। इस ब्लॉक की अगर मैं लोकेशन की बात करूं, एक्सेस की बात करूं, तो इसको हम चिनाब रोड से भी एक्सेस कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे हम जो कनार रोड है वहां से भी एक्सेस कर सकते हैं। और तीसरे नंबर पे हम हुंजा रोड जो कि 150 फीट वाइड है वहां से भी इस ब्लॉक को एक्सेस कर सकते हैं। जो लोग प्लाट खरीद के फौरन घर बनाना चाहते हैं तो ये ब्लॉक जो है इनके लिए आइडियल है, क्योंकि यहाँ पे जो हमें जो पार्क भी देखने को मिलती है, अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी देखने को मिलती है, उसके साथ साथ जो है हमारा स्पेशल ब्रांच का ऑफिस जो कि एलडीए सिटी के ब्लॉक सी में देखने को मिलता है। इसके साथ साथ जो है हमें क्रिकेट स्टेडियम भी एलडीए सिटी के ब्लॉक सी में देखने को मिलता है। तो जो लोग प्लॉट परचेज करके फॉरेन कंस्ट्रक्शन करना चाहते हैं तो सी ब्लॉक उनके लिए है। मजीद डिटेल के लिए कोई इन्फॉर्मेशन जानना चाह रहे हैं या कोई सेलिंग बाइंग करना चाह रहे हैं या प्लॉट के असेसमेंट लेना चाह रहे हैं तो आप मेरे दिए गए नंबर 0322422063 पे रब्ता कर सकते हैं। और ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए जो है हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो भी हमारी वीडियो है वो आप तक टाइमली पहुंचती ही रहे। और आने वाला साल, आने वाले चंद महीने जो है वो प्रॉपर्टी के हैं। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो इम्प्लीमेंट होने जा रही हैं, लाइक आपका सेमनी जो है वो खत्म हो चुका हुआ है और एक साल के लिए आप जो है अपनी प्रॉपर्टी को, यानी कि ये उन लोगों के लिए है जो बिल्डर हजरात हैं या वो लोग जो इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, उनके लिए जो है एक बड़ी अच्छी खबर है कि आप एक साल के लिए अपनी प्रॉपर्टी को ओपन रख सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ 1% आप सीवीडी स्टैंप ड्यूटी दे के एक साल के लिए प्रॉपर्टी जो है वो ओपन रख सकते हैं। तो ये एक राइट टाइम है कि अच्छी सोसाइटी में मुनासिब रेट के ऊपर आप परचेजिंग करें या इन्वेस्टमेंट करें। तो अगली वीडियो में इंशाल्लाह हम जल्द मुलाकात करते हैं। अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज।